अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। एक बार फिर हम आपके लिए लेके आए हैं ये एक एसी है, एक सेंट्रल एसी 33,000 BTU का है। इसको हम सर्विस करेंगे। ये ला के जो कूलिंग वगैरह सही नहीं आ रही थी, अभी हम इसको आइसोलेटर ऑफ किया है तो इसको सर्विस वगैरह करेंगे। और ऐसी मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।